आसूची आउ एक बड़ लघुचाप आसंता 25 तारिख बेलू दक्षिण अंडमान सागर और पार्श्ववर्ती अंचल घूर्णिबल संभावना रही। प्रभाव 26 तारिख बेलू अंडमान सागर में लघुचाप रूप नहीं पारे घूर्णिबल यह क्रमे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगू गति कर। तेज भिडियो संपूर्ण अपडेट जाना तेज पूर्व भिडियो लाइक कर चैनल सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन पर क्लिक कर दिंतु। तेज दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और पार्श्ववर्ती अंडमान सागर में 27 तारिख बेलू अवपात रूप ना संभावना रही। अंडमान घूर्णिबल फल दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और पार्श्ववर्ती अंडमान सागर में घूर्णिबल सृष्टि होवार संभावना रही। पर घूर्णिबल लघुचाप रूप नेब। आसंता नवेम्बर 27 तारिख में यह अवपात और पर गभीर अवपात परिणत होगा नहीं आकलन करिपाग केन्द्र। तेबे प्रकृत में लघुचाप क्षेत्र क्यों सृष्टि होती से नहीं वर्तमान सुधा स्पष्ट करनी आंचलिक पाणीपाग विभाग। संभाव्य लघुचाप फल ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं आकलन करिपाग विभाग। गंजाम गजपति पुरी खोर्धा नयागढ़ कटक ढेंकानाल जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक बालेश्वर और मयूरभंज में प्रबल वर्षा होवार आकलन करा जायछि।